जिया एक बहुत ही दयालु लड़की थी। एक दिन उसने अपने बगीचे में एक घायल तोता पाया जो उड़ नहीं पा रहा था। जिया उसे घर ले आई, दवाई दी और प्यार से उसकी देखभाल करने लगी। धीरे धीरे तोता ठीक हो गया और जिया से गहरा लगाव हो गया। जिया रोज उससे बातें करती और तोता अपनी प्यारी आंखों से उसे सुनता रहता। एक दिन जिया बहुत उदास थी, उसकी आंखों में आंसू थे। तभी तोते ने अचानक बोलना शुरू किया, मत रो, मैं हूं ना। जिया की आंखों में चमक लौट आई। वह मुस्कुरा उठी, एक सच्चा दोस्त मिल गया था।